हेलो एवरीवन, मेरे पास बहुत सारी फीमेल पेशेंट्स आती हैं जिनकी क्वेरी होती है कि मैम जब हम हाई इंटेंसिटी वाला वर्कआउट कर रहे होते हैं, जंपिंग जैक कर रहे होते हैं, स्नीजिंग कर रहे होते हैं तो हमारा जो यूरिन है वो लीकेज हो जाता है। ये सारी प्रॉब्लम आपके पेल्विक फ्लोर की वीकनेस की वजह से होती है। इसे यूरिन इनकॉन्टिनेंस कहते हैं। मैं डॉक्टर शिवानी आपको कुछ स्पेसिफिक एक्सरसाइजेस बताने जा रही हूँ जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी।